किसी मजदूरों का सबसे ज्यादा प्रताड़ित किया जाता है तो बिहार और उत्तर प्रदेश से आए हुए मजदूरों का ही किया जाता है। श्रम ही राष्ट्र का सम्मान है। भारत का नागरिक जहां भी काम करे उसकी गरिमा और सुरक्षा की गारंटी होनी चाहिए कि यही समाज अपने अधिकार के लिए, अपने आजीविका के लिए संघर्ष कर रहा है। मजदूर जब दूसरे राज्यों में जाते हैं जहां कोयला हमारा, लोहा हमारा, वही श्रमिक वहां के स्थानीय राजनीति के कारण अपमानित किए जाते हैं। महाराजा सुहेलदेव पासी जी ने, उन जैसे वीरों ने गजनवी जैसे विदेशी आक्रमणों से डटकर मातृभूमि की रक्षा की। उनकी वीरता और निष्ठा की परंपरा में पासवान समाज और पासी समाज को गांव की सुरक्षा और प्रहरी की व्यवस्था की जिम्मेदारी दी गई। माननीय श्री अरुण भारती जी। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय, आपने मुझे बोलने का अवसर दिया। मैं लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास और उसके राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान जी के संदर्भ से दो विषयों पर आपका ध्यान, सदन का ध्यान आकृष्ट कराना चाहता हूं। कांग्रेस की फ्रेट इक्वलाइजेशन पॉलिसी, जिसने बिहार और उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों से उसका औद्योगिक भविष्य छीन लिया था, इसका परिणाम यह हुआ कि वहां के लोग, बिहार के लोग, पूर्वांचल के लोग, उत्तर प्रदेश के लोग को बाहर जाकर के पलायन करके काम करना पड़ा। हमारे मजदूर जब दूसरे राज्यों में जाते हैं जहां कोयला हमारा, लोहा हमारा, दूसरे राज्यों में जाकर के जब काम करते हैं, वहां की अर्थव्यवस्था को गति देते हैं, वही श्रमिक वहां के स्थानीय राजनीति के कारण अपमानित किए जाते हैं। महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में, केरला में अगर किसी मजदूरों का सबसे ज्यादा प्रताड़ित किया जाता है तो बिहार और उत्तर प्रदेश से आए हुए मजदूरों का ही किया जाता है। अध्यक्ष महोदय, ऐसे में जब हम राइट टू डिग्निटी की बात कर रहे होते हैं तो क्या बिहार और उत्तर प्रदेश के मजदूरों का राइट ऑफ डिग्निटी भी होना चाहिए? मैं स्पष्ट कहना चाहता हूं, श्रम ही राष्ट्र का सम्मान है। भारत का नागरिक जहां भी काम करे उसकी गरिमा और सुरक्षा की गारंटी होनी चाहिए। और मेरा दूसरा वक्तव्य है अध्यक्ष महोदय, मोहम्मद गजनवी के बारे में हम लोगों ने इतिहास में पढ़ा है कि भारत पर कई बार अटैक किया, और ये भी पढ़ा है कि हर बार जब वो आक्रमण करता था तो एक राजा उसे रोक देता था। लेकिन बहुत लोगों को नहीं पता है कि उस राजा का नाम महाराज सुहेलदेव पासी था। और महाराजा सुहेलदेव पासी जी ने, उन जैसे वीरों ने गजनवी जैसे विदेशी आक्रमणों से डटकर मातृभूमि की रक्षा की। उनकी वीरता और निष्ठा की परंपरा में पासवान समाज और पासी समाज को गांव की सुरक्षा और प्रहरी की व्यवस्था की जिम्मेदारी दी गई। उन्हें दफादार और चौकीदार के परंपरा में शामिल किया गया और प्रमुख रूप से शामिल किया। यह समाज ईमानदारी से सदियों तक बलिदान दे करके अपने दायित्व को निभाता रहा। लेकिन आज विडंबना यह है कि यही समाज अपने अधिकार के लिए, अपने आजीविका के लिए संघर्ष कर रहा है। यह केवल एक सामाजिक मुद्दा नहीं है, यह न्याय का, यह सम्मान का और संविधान के मूल्य सिद्धांतों की परीक्षा है। अध्यक्ष महोदय, वीरांगना उदा देवी पासी जी ने जो 1857 के विद्रोह में लखनऊ के सिकंदरबाग में अकेले 32 से ज्यादा अंग्रेजों को मार डालती हैं, उनको सम्मानित करने का काम हमारे पार्टी के संस्थापक स्वर्गीय रामविलास पासवान जी करते हैं। और ऐसे में बहुत जरूरी है कि इनके सम्मान की, इनके आजीविका की रक्षा की जानी चाहिए। धन्यवाद अध्यक्ष महोदय।